पहले मैंने सबसे पूछा अंशुमान किधर है, तो बोले यहाँ कोई अंशुमान नहीं। अरे खाली अंशुमन पूछेगा तो बहुत ही देर, अवार्ड अंशुमन पूछेगा तो पता चलेगा ना। अवार्ड अंशुमान? हाँ, इसके पीछे कहानी है, सुना क्या? नहीं। घाट मालूम है? नहीं। गिरगर्दन घाट। गिरगर्दन घाट? अरे घाट बोलेगा तो ऐसा घाट, हाँ। उसमें बड़ा बड़ा मतलब हाँ। 3 हाथी जितना लश्कर का रोड रोलर लेके मैं ये ढलान की ओर जा रहा था और सड़क पूरी बर्फ से लदी हुई थी। रोड रोलर कभी इधर चले, कभी उधर चले, कभी इधर चले, कभी उधर चले, अन दोनों तरफ से खाई। तू नीचे देखेगा ना, तेरे को लगेगा तू यमन में बैठा है। क्या बात कर रहे हो? अरे बात मानिए क्या है, सड़क पे चलने वाले पैराशूट बांध के चलते मालूम है? नहीं। क्यों? अरे आज कोई नीचे गिरा ना, वो 3 दिन बाद पहुंचता है। अचानक रोड रोलर का ब्रेक फेल, फिर ये नीचे था गाड़ी, ये मैं छोड़ा नहीं, जरा भी खसका ना तो गया। देवा शपथ, इंजन रॉकेट के माफी उड़ रहा था, धका रोक नहीं सकता था, बर्फ थी ना। और फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली, फिर मैं स्टीयरिंग में उंगली डाल के जो चक्री घुमाई, रोड रोलर जगह पे घर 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 क्या हुआ? तू तो रोलर से उड़ गया होगा। उड़ा तेरा बाप। अरे पब्लिक चिल्ला रही थी, रोड रोलर जाके पेड़ को लगा गचकन, पेड़ खाई में गिरा बचकन, फिर रोड रोलर जाके किनारे पे लटका। ये किनारे पे ये ऐसा बैलेंस, ये बैलेंस सब पब्लिक देख रही थी। मैं ऐसा निकल के किनारे पे संभल के आ गया। फिर PWT मंत्री आके मेरे को अवार्ड दिया। उधर नहीं, 3-4 दिन बाद में आके दिया। अच्छा। आके घर पे दिया, पीठ पे थपथपाया, बोला तू अंशु, तू अंशुमान नहीं, तू हनुमान है। हाँ, वो तो तुम्हारी शक्ल देख के बोला होगा। मस्करी करता क्या? नहीं। मैं फेंक रहा हूँ। अरे नहीं, मैं फेंक रहा हूँ। अरे बिल्कुल ऐसा नहीं है। फेंक रहा हूँ। नहीं। एक ही नहीं है ना, चल साइकिल घुमा, चल जाके किसी और को ढूंढ ले, चल। एक मिनट। अरे हमें पूरा यकीन है। आप चलिए। ये गाड़ी घुमा। ये बोला तो दिखाएगा हाथी, निकली चीटी। लगता है मामा जी की उम्र हो गई रे बाबा। ये कैसा आदमी लेके आया तू? हाँ, चीटी मामा जी क्या बोल रहे हैं? पागल है क्या आदमी? ए चाबी दे। चाबी दो। ये लीजिए। अरे दाहिने हाथ से दो। ये लीजिए। कुल मिलाकर खर्चा? हाँ मालूम है मुझे, मालूम है। कुल मिला के खर्चा आपका 10,452 रुपए 55 पैसे और 99 रुपए आपके रिक्शा के बराबर याद है आपको? अरे हाँ भाई, मुझे किसको कितना देना है, कितना लेना, सब इस बोरिये के अंदर लिखा हुआ है। और एक बार ये रोड पे गड़ा कर चलना शुरू हो जाए तो मैं आपकी पाई चुका दूंगा, आपके पैसे आपके ऑफिस पहुंचा दूंगा। आप भी ठीक करके देता हूँ। हाँ ठीक। ए ढीले, जरा डीजल डाल। अभी इसमें पेट भर के डीजल डाला मैंने। फिर तो प्रॉब्लम नहीं, आप भी ठीक करके देता हूँ। ए लोड कर। हाँ। जरा स्क्रू ड्राइवर दे रहे। जल्दी दे। हाँ। ये लो। चल। आप भी ठीक करके देता हूँ। हाँ। प्रॉब्लम क्या है? इधर से तो कुछ नहीं दिख रहा है। ए माकड़ तो अंडचिया, ये चालू हो जाएगा ना, सपट हो जाएगा, पापड़ हो जाएगा। हट बाजू में। हट रे, हट। किधर जाने का पत्ता बोल। हट यहाँ से, हट। उधर साले नीचे, उधर। ए हरामी, उधर। तुम में से कोई भी नहीं आएगा, समझे ना? सब लोग चल के आएंगे, सिर्फ मैं चढ़ूंगा ऊपर। चलो। बंद क्यों हुआ? क्या हुआ? चल। अरे जब भी ऊपर चढ़ता बंद क्यों कर देते हो? कहाँ से पकड़ के लाया इसको? ये जब भी तू चढ़ता है ना, ये बंद होता है। पनौती, उतर नीचे, उतर। अब भी ठीक करके देता हूँ। हाँ। को हेल्प कर। अब भी ठीक करके देता हूँ। अभी मालूम पड़ा मेरे को प्रॉब्लम क्या है। स्पार्क प्लग में लोचा है,
ए लौटकर जी डिबरी खोलने का पाना दे मेरे को। ये लो। अरे मैं तो पूरा काला हो गया यार। तो तू जब इधर आया था तो कौन सा गोरा था? अभी ये क्या हुआ? अरे कुछ नहीं, गियर बॉक्स टूट गया, अभी ठीक करके देता हूँ। अभी ठीक करके देता हूँ, अभी ठीक करके देता हूँ, जब से अभी ठीक करके देता हूँ। कब करेगा ठीक? गिर गर्दन घाट का नाम सुन? अरे वो कहानी मैं बाद में सुना दूंगा, सुना आप तो। जाके काम करो। कौन सी कहानी है? अभी मेरे को समझ में आया इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या क्या है। है? इसका पूरा गियर बॉक्स बाहर निकालना पड़ेगा। गियर बॉक्स? फिर तो बहुत वक्त लगेगा। ये तो रोलर को खांदे बोलो, लास्ट के लेके जाओ। रोलर ला खांदे वर्गे हुंदा की रे मला भी जत्रा लगी। बंद कर। करना क्या बोलो? अरे मैकेनिक को बोलो और पूरा गियर बॉक्स बाहर निकलवाओ। ये जो बोल रहा है ना, करो। सुन, वो वेल्डिंग मशीन में लेके आना, 4-5 खड्डा गिर गया उसको भरने का है। भाऊ हाँ, जो बोलता है कर। और कुछ चाहिए? 2-3 चाय एक वड़ा पाव बिरयानी बोल दे। उधर। साले जब से तेरा दोबड़ा देखा तब से तू बोलता है अभी ठीक करके देता हूँ, अभी ठीक कर देता हूँ। ये कभी ठीक करेगा? इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। मेरे पे भरोसा नहीं तो हमारा 5,034 रुपये हमको दे दो और हमको छोड़ दो। 5,034 रुपए? किस बात के लिए? इसकी माँ बहन करने के लिए? इसकी माँ बहन करने के लिए नहीं, ये सब परिवार खोल के इधर रखने के लिए, समझा क्या? किसने बोला था खोलने के लिए? किसने बोला था खोलने के लिए? ले। किसने बोला था? ले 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 ले, सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं, मेरी गलती है। नहीं बाबा, नहीं, मेरी गलती है यार। नहीं भाई साहब मेरी गलती है। मेरी गलती है एक ना। मिनट, देखो लड़ाई झगड़ा करके यहाँ तमाशा मत बनाओ। है एक तो ये सरदर्द है, दूसरा तुम दोनों सरदर्द हो। ये लोग आए थे, इनको जरूरत की नहीं। फिर जो हो गया सो हो गया, कैसे भी करके इसको यहाँ से बाहर निकालो। पहले इस पागल को बोले इसे ठीक करके बाहर ले जाए। किसको बोला पागल? कौन पागल? मैं पागल। किसको बोला पागल? भाई साहब मैं पागल। नहीं, मैं पागल। नहीं, मैं पागल। नहीं, अरे भाई पागल ना। एक मिनट एक ही तरीका है। क्या है? इसे अपने सर पे उठा के लेके जाओ। भाऊ हम इसको हाथी से खिंचवा लेते हैं। और खर्चा मैं नहीं। बर्दाश्त नहीं कर सकता। नहीं नहीं और खर्चा नहीं कर सकता। और खर्चा नहीं। सुनो, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। मैं जाता हूँ, हाथी लेकर आता हूँ। झगड़ा नहीं।